हाँ बिप्पू बोल। बाबा दारू की लाइन है, आ रहा है क्या? गुल्लू क्या बोल रहा है बिप्पू? दारू पिलाने के लिए बुला रहा है, जाऊं क्या? सख्त मना कर दे, माँ की चूत, भूखे नंगे नहीं है अपन। नहीं यार बिप्पू, मैं नहीं आ पाऊंगा। चल कोई नहीं, बिन्नू से पूछ वो आ रहा है क्या। हाँ बिप्पू, कौन कौन सी दारू है? 2 ओल्ड मंक की बोतल है और 3 बियर है। चल आ रहा हूँ, 2 मिनट।